भी कभी कभी करता है। अभी मेरा मन कर रहा है कि कुछ गोदू में, गोदू क्या है? ये किया मैंने, पेंसिल उठाई, ये किया, ये किया, ये किया, ठीक है? ऐसे गोदा है कभी की नहीं? कभी कभी मन करता है कापी में रखो, नहीं? लेकिन इसका भी फायदा उठा सकते हैं, बताएं कैसे? कुछ नहीं करना, ऊपर एक जीरो बना दो, बना दिया? इसके ऊपर भी एक जीरो बना दो, इसके ऊपर भी एक जीरो बना दो। थोड़ा बड़ा सा बनाओगे तो और अच्छा लगेगा, नहीं? अब इसमें कुछ करते हैं तो चिड़िया बना दो, नहीं रहेगा ठीक? इसको किया हमने ऐसे, यहाँ एक आंख, ठीक? बीच से ऐसे कर दो, ठीक? छोटे छोटे पैर दे दो इसको, इधर भी यही करेंगे। ये लो, इसको भी छोटे छोटे पैर बना दो, इसकी चोंच इधर कर दे, ठीक? इनकी दोनों की ज्यादा दोस्ती है। आंखें तो इनको बनाई नहीं, बिना आंख की चिड़िया हो जाती है ये, है? क्या बन गया? चिड़िया। चिड़िया मतलब गोदने से भी चित्र बना सकते हैं, नहीं? तो अभी कौन गोदेगा? मनीषा। पहले मनीषा को, सबको मौका दिया जाएगा। मनीषा हाँ, इसके बाद खुशी, फिर छोटी खुशी, फिर रिया, फिर रंजना, फिर सीमा, फिर अंकित, हाँ फिर अंजलि, और फिर कौन है? अजय। सब लोग बताएंगे। ये बन गई मनीषा की नाराज वाली चिड़िया, है ना? गुस्से में है चिड़िया मनीषा की।
चलो अच्छी बनी है। अब इस कुर्सी को बनाने दो। सबको मौका मिलेगा। बड़ी खुशी की चिड़िया भी बड़ी बड़ी है। अच्छी बनी है कि नहीं? अच्छी बनी है। ज्यादा मेहनत नहीं करनी है। ज्यादा मेहनत करोगे फिर क्या है, बोरिंग लगेगा। मजे मजे में सीखना है। कैसे सीखना है? मजे मजे में। पढ़ाई को और किसी काम को अगर काम समझ के करोगे तो फिर थकना ना हो। इसलिए पढ़ना है, बढ़िया मजे मजे से पढ़ो। अरे रंजन माँ हटना, हटा है उसी। चलो भाई अब छोटी खुशी बनाना। छोटी खुशी की चिड़िया बनेगी। हमारे क्लास में 2 खुशी है ना। हाँ। दोनों खुशी खुशी रहती है। एक छोटी खुशी, एक बड़ी खुशी। खुशी छोटी है ना तो चिड़िया भी छोटी बनेगी उसकी। बड़ी खुशी की चिड़िया बड़ी थी। अच्छी बनी है ना? हाँ। बजा दो ताली फिर।
अब कौन बनाएगा? रिया।